मेरे संघर्ष दुनिया में असंख्य लोगों के संघर्ष के सामने बहुत बौने या नगण्य हैं। बट हमको तो अपने संघर्ष सबसे ज्यादा लगते हैं। वो गलत है। अब देखिए, ईश्वर ने इतना कुछ तो दिया है। आई एम प्रिविलेज्ड। मतलब अगर मुझे कल की चिंता नहीं करनी है, कहाँ पर बारिश हो रही थी, अभी आपने बोला बारिश हो रही है, और बारिश की बूंदें जो है हमको सिर्फ संगीत, हमें तो संगीत ही दे रही थी। किसी के लिए, किसी की झोपड़ी में जो है, किसी की झोपड़ी या किसी कोई भीग रहा होगा, उसके लिए संघर्ष है। हम लोगों के लिए तो आनंद है। तो वी आर प्रिविलेज्ड एंड ब्लेस्ड कि हमारे पास इतना कुछ है, तो हमें अपने कमियों या खामियों का ढोल पीटने की जरूरत नहीं।